अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस साइड पे मौजूद हैं इस पर बेस तैयार हो चुकी है और ये पिलर्स आप देख रहे हैं, ये पिलर्स खड़े हुए हैं, शटरिंग लग चुकी है पिलर्स में। बस अब इनकी पोरिंग होगी, शटरिंग लगी हुई है, पिलर्स की पोरिंग होगी आज कल में इंशाल्लाह। और ये देखें स्टेयर्स तैयार हो रही हैं। ये मेन एंट्रेंस है, मेन एंट्रेंस के बाद ये स्टेयर्स का एरिया है, ये गैलरी है वॉशरूम के साथ। देखें सब शटरिंग लग चुकी है। एक ये रूम है, ड्राइंग रूम। मैं आपको विज़िट कराता हूँ अंदर का भी। ये लाउंज है, इसके साथ ये गैलरी है, डक छोड़ा हुआ है। वॉशरूम और ये किचन, इस तरीके से ये रूम्स हैं। ये डक है जो ऊपर तक वेंटिलेशन के लिए, उसके साथ ये वॉशरूम। अब ये तकरीबन तैयार हो चुका है, चुनाई भी मुकम्मल है और पिलर्स में शटरिंग भी है। अब ये कल इंशाल्लाह पोरिंग का अमल जैसी होगा हम आपको वो भी दिखाएंगे। चलें, बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा और हमारे पेज को ज़रूर लाइक करिएगा।